पापा घर पे नहीं है। आप कौन? अच्छा, आप वो गंदे मुंह वाले अंकल बोल रहे हो जिसका मुंह बंदर जैसे दिखता है। लोगों, बंदर जैसे मुंह वाले अंकल, मैं पापा को अभी बुलाती हूँ। होल्ड करो। हेलो हेलो, कौन? पापा घर पे नहीं है। आप कौन? अच्छा, आप वो गंदे मुंह वाले अंकल बोल रहे हो जिसका मुंह बंदर जैसे दिखता है। लोगों, बंदर जैसे मुंह वाले अंकल, मैं पापा को अभी बुलाती हूँ। होल्ड करो। हेलो हेलो, कौन? पापा घर पे नहीं है। आप कौन? अच्छा, आप वो गंदे मुंह वाले अंकल बोल रहे हो जिसका मुंह बंदर जैसे दिखता है। लोगों, बंदर जैसे मुंह वाले अंकल, मैं पापा को अभी बुलाती हूँ। होल्ड करो।